तोता डेजर्ट पर रहता था। बेचारा तोता 2 दिन से प्यासा था, उसे कहीं भी पानी नहीं मिल रहा था। एक दिन प्यासा तोता डेजर्ट पर पानी ढूंढ रहा था, तभी दूर उसे एक बड़ा मटका दिखाई देता है। तोता मटके के पास जाता है, लेकिन तोता मटके तक नहीं पहुंच पाता। फिर तोता एक लकड़ी की सीढ़ी लेकर आता है और उसे लगाकर मटके के ऊपर चढ़ जाता है, लेकिन पानी मटके के नीचे होने के कारण तोते का चार्ज नहीं पहुंच रहा था। तभी तोते को सामने से कुछ पत्थर उठाता है और तोता सारे पत्थर लेकर मटके पर डाल देता है। पत्थर डालते ही मटके का पानी धीरे धीरे ऊपर आता है। फिर तोता खुश होकर मटके से पानी पीता है। तोते के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दो।